अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं ABS न्यूज़ और मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट अब्दुल बसीर अब्दुल्ला। आइए बढ़ते हैं अहम खबर की तरफ। नाज़रीन, पहले ही हैदराबाद और तेलंगाना के अंदर लोग हैदरा के बुलडोजर से काफी परेशान हैं, मगर अब हुकूमत GHMC के आड़ में अब फिर एक मरतबा तरक्कियां के नाम पर और रोड बैंडिंग के नाम पर भी अब यहाँ पर मसमारी का काम जारी है। बताया जाता है कि मल्लेपल्ली के इलाके जामा मस्जिद में बिल्कुल रूबरू रहने वाली तमाम छोटी दुकानात को रोड बैंडिंग यानी सड़कों को बड़ी करने के आड़ में कई सालों से मौजूद वहां के दुकानात पर अचानक आज बुलडोजर लगा दिया गया। वहां के मकीनों और रिहायशी इलाके के अफराद का कहना है कि इन्हें कोई भी हुकूमत की जानिब से नोटिस फराहम नहीं की गई और ना ही उनको कोई इंटीमेट किया गया, मगर अचानक आज सुबह के टाइम पर आकर बुलडोजर की कार्रवाई शुरू कर दी गई और वहां पर मौजूद छोटे कई ऐसे दुकानात को तहस नहस कर दिया गया बुलडोजर चलाकर। इस तरह की कार्रवाई को देखते हुए मकामी अवाम काफी बरहम नजर आई है। दुकानात वालों का कहना है कि यहाँ पर अच्छा रोजाना कारोबार किया जा रहा था और ना ही कोई ट्रैफिक का कोई मसला था, मगर रोड की तरक्की के नाम पर यहाँ पर चलने वाले तमाम तिजारती कारोबारों को काफी नुकसान पहुंचाया गया है। आखिर अवाम यहाँ की बुलडोजर की कार्रवाइयों से काफी परेशान होती नजर आ रही है। लोग सिर्फ आसाम और उत्तर प्रदेश को याद रखे थे, लेकिन अब हैदराबाद और तेलंगाना को भी बुलडोजर के नाम से अवाम जानना शुरू कर दी है। अब आखिर इनका मसला क्या होगा क्या नहीं, अब ये कार्रवाई अदालत में जारी रहेगी या फिर ये कार्रवाई कानूनी है या गैर कानूनी, अब इसका मसला तो कोर्ट ही देखेगा। जुलूम कर रहे हैं, गैर जरूरी कोई नोटिस नहीं है हमारे जी, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। कहीं को तोड़ रहे हैं? मास्टर प्लान है, इस वास्ते तोड़ रहे हैं। अच्छा, कुछ भी नोटिस नहीं दिया? कोई नोटिस नहीं, लेकिन नोटिस के तोड़ रहे हैं। कितने साल से है ये 10 साल से 10 साल से। इंजेक्शन विकेट हो गया कहते हैं, आके बगैर नोटिस दे के तोड़ रहे हैं। अच्छा नोटिस देना ना साहब, इन्फॉर्मेशन देना हमको, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे। अच्छा, आके दादागिरी कर रहे हैं, गुंडागर्दी कर रहे हैं। कुछ भी नहीं है अभी तक। बगैर इन्फॉर्मेशन बगैर नोटिस के तोड़ दे रहे। हाई कोर्ट का ऑर्डर विकेट हो गया बोल रहे। विकेट हुआ तो नोटिस भी नहीं दिया हमारे नोटिस को। तो देना ना, विकेट हुआ तो कोई नोटिस नहीं है, कुछ भी नहीं है। इशू सरासर दादागिरी है पूरी ये। पूरी दादागिरी कर रहे हैं। पुलिस को रखते हैं, पुलिस भी साथ दे रही। कौन तोड़ रही है? हाँ, ACP तोड़ा। उनसे ये लाइन वेकेशन वाले हैं। GHMC लाइन लोकेशन वाले नहीं है, बल्दिया वाले हैं, सेक्शन 4 के। जी। ख़वातीन आम तौर पर सेहत के मामले में लापरवाही का मुजाहरा करती है। यही वजह है कि बाज़ औक़ात वक्त मुक़र्ररा पर इलाज व मुआलजा ना होने से मर्ज़ मज़ीद पेचीदा हो जाता है और मसाइल पैदा होते हैं। घरेलू ज़िंदगी में ख़वातीन की अहमियत मुसल्लिमा है। अगर खानादार ख़ातून बीमार हो जाती है तो सारे घर का निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है। ख़ातून की सेहत का असर बच्चों पर भी बहुत ज़्यादा पड़ता है। सुबह से शाम तक ख़वातीन घरेलू कामकाज में मसरूफ़ रहती है। इस दौरान वो अपनी सेहत पर तवज्जो नहीं देती और सेहत का कुछ मसला दरपेश हो जाए तो सर्द मोहरी का मुजाहरा करती है और डॉक्टर से रुजू होने से इज्तिनाब करती है। ऐसे हालात में बाज़ औक़ात मसाइल पैदा हो जाते हैं। ख़वातीन की सेहत से मुतालिक शऊर बेदारी के साथ साथ मुफ्त इलाज व मुआलजे की सहूलत के लिए मीना सुपर स्पेशलिटी अस्पताल की जानिब से एक खुसूसी पेशकश की गई है। दवाखाने की जानिब से लड़कियों और ख़वातीन के लिए 2 माह पर मुश्तमिल सेहत बेदारी मुहिम मीना सुपर स्पेशलिटी अस्पताल पिलर नंबर 254 राजेंद्र नगर पर चलाई जाएगी, जिसका आगाज़ 10 सितंबर से होगा जो 10 नवंबर तक जारी रहेगा। चेयरपर्सन मीना सुपर स्पेशलिटी अस्पताल डॉक्टर सहीबा शकूर माहिर अमराज नीसवा ने बताया कि ख़वातीन के सेहत के मसाइल से मुतालिक शऊर बेदारी के साथ साथ इलाज व मुआलजे की सहूलत की फराहमी के लिए मज़कूरा बाला अस्पताल में मुफ्त मेडिकल कैंप के इनेकाद का फैसला किया गया है। मेडिकल कैंप में नौज़ायदा लड़की से लेकर मुअम्मर खातून की मुफ्त तशख़ीस की जाएगी। पैदाइशी तौर पर कमज़ोर लड़कियों के अलावा हर उम्र की लड़कियों और ख़वातीन के सेहत के मसाइल से मुताल्लिक़ मुफ्त तशख़ीस माहिरीन अमराज नीसवा करेंगी। इस मुफ्त सेहत बेदारी कैंप के दौरान नौजवान लड़कियों और ख़वातीन के मसाइल जैसे चेहरों पर बालों का आ जाना, माहवारी की शिकायत, दौरान हमल आंवल का नीचे आ जाना, बच्चेदानी में सेट का होना, शुगर, BP, बांझपन के अलावा ब्रेस्ट कैंसर, हड्डियों का कमज़ोर हो जाना, अमराज जिल्द से मुतासरा लड़कियों और ख़वातीन का इलाज, शादी से क़ब्ल लड़कियों को ऐनकों से निजात, आँखों का तिरछापन और दीगर अमराज का इंतहाई कम शरह पर इलाज किया जाएगा। लेडी डॉक्टर्स के अलावा लेडी सर्जन की खिदमात हासिल रहेंगी। डॉक्टरों से मुशावरत बिल्कुल मुफ्त रहेगी। टेस्टों पर 20% की रियायत दी जाएगी और अद्वियात पर 10% की छूट रहेगी। इस मौके पर मीना हेल्थ कार्ड भी दस्तियाब रहेगा, जिसकी मुद्दत 2 साल रहेगी। तमाम शोबेजात में दवाखाने में माहिर लेडी डॉक्टर्स की खिदमात हासिल रहेगी। ख़वातीन व लड़कियों से कसीर तादाद में इस्तिफ़ादा की ख्वाहिश की गई है।